जी नमस्कार। मैं वैद्य सुरजीत शेरावत, गाँव ऊंचाई। जब अभी ऋतु परिवर्तन होगा तो मैं आपको एक नुस्खा आगे आने वाली व्याधि के बारे में बताता हूँ। अभी जो आगे मार्च और अप्रैल में या फरवरी के लास्ट में इसमें क्या होगा, शिशि ऋतु हमारी खत्म हो जाएगी, वसंत ऋतु आएगी। तो इसमें बहुत से लोगों को खांसी है, जुकाम है, वो बहुत ज़्यादा लगता है और किसी को बार बार जैसे नाक के अंदर सड़ सड़ रहती है। तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपने घर पे ही सभी चीज़ें मिल जाएंगी। इसमें अदरक लेनी है आपने, काली मिर्च, तुलसी, लौंग, ये सभी आपने लेकर इनका गर्म पानी में डालने हैं आप। और उसके अंदर विधि बता दूं आपको। थोड़ा गर्म पानी लेकर उसमें आप 5-7 पत्ते तुलसी के डालिए, 4-5 काली मिर्च डालिए और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डालिए और उसमें 2 लौंग डाल लीजिए आप। इन सभी को कूट कर डालेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसको इतना उबालिए कि जैसे आपने एक गिलास लिया है तो गिलास का कम से कम तीसरा हिस्सा रह जाए। वैसे कवाथ होता 1/4 होता है, लेकिन तीसरा हिस्सा भी आप ले सकते हैं। ये आप सुबह शाम लीजिए, आपका जो जुकाम है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर आप ये नहीं बना सकते तो एक जो भाई हरकत बरतते हैं तो उनके लिए एक बाजार से बड़ी बनाई टैबलेट आती है, व्योसादी बटी। आप उसके दिन में 4-5 टैबलेट पूछते रहिए, जो जुकाम है वो आपका बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा।